उसे सीट बेल्ट न पहनने के कारण रोका गया और अधिकारियों ने यह जांचने के लिए उसका परीक्षण किया कि क्या उसने शराब पी रखी थी, लेकिन उन्हें परीक्षण दोबारा करना पड़ा। उस व्यक्ति ने मना कर दिया और अपनी वैन के पीछे की ओर बढ़ते हुए कहने लगा कि वह उन्हें मार डालेगा। उसने वैन के दरवाजे झटके से खोले और पीछे रखे अपने मधुमक्खियों के पूरे छत्ते को बाहर निकाल दिया। मधुमक्खियों का झुंड हवा में उड़ गया और भागते हुए अधिकारियों को डंक मारने लगा। आखिरकार अतिरिक्त बल पहुंचा और उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन उसने जमानत देकर कुछ ही घंटों बाद रिहा हो गया।